सब्सक्राइब कीजिए टेक जी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये JBL Go Plus। तो दोस्तों आज मैं इसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूँ। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों बॉक्स का बात की तो दोस्तों बॉक्स आप देख सकते हैं, बॉक्स कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है, यहाँ पे Go Plus लिखा हुआ मिलता है। और इस साइड की बात करें तो यहाँ पे तो कुछ नहीं है। पीछे की बात करें तो दोस्तों पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ मेन स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ मिलता है। यहाँ पे भी कुछ हाईलाइट्स लिखा हुआ है। और इसका प्राइसिंग की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइसिंग यहाँ पे 2799 लिखा हुआ है, लेकिन ये काफी ज्यादा लिखा हुआ है। मैंने तो सिर्फ 1800 रुपये में इसे खरीदा है। तो आप इसे चाहे तो खरीद सकते हैं, मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए बॉक्स को खोलते देखते हैं क्या है। देख सकते हैं दोस्तों बॉक्स काफी टाइटली पैक्ड है। तो बॉक्स को खोलते ही यहाँ पे आपको सामने स्पीकर मिल जाता है। तो इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या है। और दोस्तों यहाँ पे देखते हैं इसमें क्या है। यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स है, इसमें देख लेते हैं क्या है। और दोस्तों यहाँ पे यूजर मैनुअल मिल जाता है और यहाँ पे एक छोटा सा डेटा केबल है इसका चार्जिंग करने के लिए। कोई एडेप्टर नहीं मिलता, आप मोबाइल के चार्जर से इसे चार्ज दे सकते हैं। तो डेटा केबल का कलर मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आप देख सकते हैं काफ़ी हाईलाइटिंग कलर है। और यहाँ पे एक यूजर मैनुअल मिल जाता है, तो इसको भी साइड में रख देते हैं। मेन स्पीकर को देखते हैं। तो पैकिंग के मामले में काफ़ी अच्छा है दोस्तों। चलिए बॉक्स खोल के देखते हैं क्या है। तो दोस्तों इसमें तो कुछ नहीं है, इसको भी साइड में रख देते हैं। और ये है दोस्तों मेन स्पीकर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं इसको खोल लेता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे JBL का ब्रांडिंग है, पीछे भी यहाँ पे JBL का ब्रांडिंग है, आप देख सकते हैं। तो इसका साइज की बात करें तो दोस्तों काफी कॉम्पैक्ट साइज है। तो ये स्टीरियो नहीं है दोस्तों, ये मोनो चैनल है। तो मैं देखूंगा इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो ऊपर की बात करें तो दोस्तों ऊपर यहाँ पे सारे कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे पावर बटन है, यहाँ पे ब्लूटूथ बटन है, यहाँ पे वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन है। और यहाँ पे आपको एक प्ले एंड पॉज का अलग से बटन मिलता है। और इस साइड की बात करें दोस्तों यहाँ पे एक ऑक्स इनपुट मिल जाता है, देख सकते हैं। और चार्जिंग के लिए एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पे एक छोटा सा माइक दिया हुआ है। और यहाँ पे एक आप हुक के सहारे इसे टांग सकते हैं कहीं पे, आप देख सकते हैं इस तरह का है। तो इसका बिल्ड क्वालिटी बात करें दोस्तों काफ़ी रबड़ ही है, आप देख सकते हैं पूरा रबड़ से बना हुआ है। और यहाँ पे ये मेटल का ग्रिल मिल जाता है आपको सामने, और पूरा रबड़ का है। तो चलिए दोस्तों इसका पावर ऑन करके देख लेते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो देख सकते हैं दोस्तों पावर ऑन हो चुका है। यहाँ पे एक ब्लू LED ब्लिंक कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे पावर ऑन होने के बाद यहाँ पे आपको ब्लूटूथ बटन दबाना पड़ेगा, ये देखिए। तो यहाँ पे मैं पेयर कर लेता हूँ अब इसे। तो देख सकते हैं ये JBL Go Plus ये कनेक्टेड हो चुका है। तो मैं आप इसके कुछ गाने बजा के आपको दिखा देता हूँ। तो आप दोस्तों सुन सकते हैं। तो मैं इसका फुल वॉल्यूम कर देता हूँ। तो दोस्तों इसका हाई वॉल्यूम है। काफी लाउड है दोस्तों, सिंगल स्पीकर के हिसाब से ये स्पीकर बहुत ही लाउड है।
दोस्तों इसका ओवरऑल साउंड परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों इसका ओवरऑल साउंड परफॉर्मेंस मुझे एवरेज लगा, क्योंकि ये जो इसका जो प्राइसिंग है वो काफी हाई है दोस्तों। इसका प्राइसिंग के हिसाब से इसका साउंड क्वालिटी मुझे उतना खास नहीं लगा, एवरेज है। और यहाँ पे जो उसका बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे काफी अच्छा लगा। इसका बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है, आप देख सकते हैं काफी रबड़ी फिनिश है, काफी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है। लेकिन इसका साउंड क्वालिटी में थोड़ा और इंप्रूव हो सकता था और इसका प्राइसिंग थोड़ा और कम होना चाहिए था, काफी ज्यादा है इसका प्राइसिंग। और यहाँ पे आपको सिंगल स्पीकर मिल जाता है, यहाँ पे आपको इस प्राइस रेंज पे स्टीरियो स्पीकर भी मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको सिंगल स्पीकर ही है, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। तो दोस्तों ओवरऑल तो ये मुझे एवरेज लगा ये प्रोडक्ट। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतने देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपको वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहता हूँ। तो आज के लिए इतने दोस्तों, नमस्कार।